भैया सुबह सुबह से कहाँ जा रहा है? अच्छा, दरगाह चल रहा है। तो रायसेन से देख रहा है भाई, मेरे को कमेंट बताए, रायसेन से देख रहे हो या रायसेन जिले से देख रहा हूँ भाई, तो भाई मेरे को कमेंट जरूर बताएं। अभी मोर ये वीडियो हर मोटो ब्लॉगर के लिए है, और इस वीडियो के कमेंट में आप मुझे ये बताएंगे आपकी बाइक की टॉप स्पीड आप कहाँ तक लेके गए भाई, इस वीडियो में आप कमेंट में जरूर बताएंगे मेरे को। तो आज जगमोहन देव में अनदर ब्लॉग। तो भाई आज का ब्लॉग है मॉर्निंग ब्लॉग, और आज अपन सुबह सुबह से निकल रहे हैं बिल्कुल टू रायसेन। और बहुत प्यारी सी राइड है होने वाली है, और बहुत बढ़िया बढ़िया तगड़े आपको रिएक्शन देखने को मिलेंगे। और मैं आज ये राइड लगा रहा हूँ, मुझे ये सोलो राइड रहेगी, अकेली मिलना मेरे साथ आज कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ। मैंने और दोस्तों को कॉल किया, लेकिन मॉर्निंग में किसी ने मेरे कॉल नहीं उठाया, तो मैं खुद अकेला भी राइड लगाने आ रहा है भाई। दोस्तों के साथ लगाने आते तो मेरे को और भी मजा आता, और आपको भी मजा आता। मैं आपको अपने फ्रेंड लोगों से मिलवाता। अगले फ्रेंड में ऐसा था यहाँ पे आप राइड देंगे, और पेट्रोल वगैरह फ्यूल वगैरह से गाड़ी अपनी कंप्लीट है। आप देख सकते हैं, मतलब फ्यूल मीटर भी ऊपर है गेज है, और आगे मेरे मोबाइल लगा हुआ है भाई। और जो मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये मेरी सेल्फी स्टिक है, और मैं कैमरा वगैरह माउंट कर देता हूँ कभी कभी। तो मतलब लेकिन कैमरा माउंट में अभी इसलिए नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मैं यार बोलूंगा तो मेरी वॉइस वगैरह बहुत ज्यादा आई है भाई। तो मेरे सामने एक पल्सर तो सही है, थोड़ी सी तो आपको देखा भाई ये, ओ भाई, और सामने बस भी आ रही है, तो बहुत खतरनाक खतरनाक स्पीड से आ रही है भाई। लेकिन तो आप देखते हैं भाई, अपनी रायसेन की राइड कितने मिनट में लगती है। रायसेन यहाँ पे है 29 किलोमीटर। तो वो देखना ये भाई, अपनी राइड कब तक कंप्लीट होती है भाई। क्या है ना, राइड में ब्लॉग पता बहुत पहले स्टार्ट कर दिया था, लेकिन क्या हुआ, मैं पेट्रोल पंप पर जैसे मतलब फ्यूल वगैरह लेने आया अपनी गाड़ी में, तो मैंने देखा और मेरा मोबाइल था, मैं घर ही छोड़ आया। तो मैं मतलब रिटर्न में 2 या 3 किलोमीटर दूर मतलब मेरे घर में लोग आया, अपने मोबाइल उठा के आया। नहीं मतलब जो कंप्लीट किया ये मोबाइल वगैरह मैंने तो आगे वाहन कर रखा है। और ये मेरी आप देख सकते हैं कैमरा DJI की, मतलब सेल्फी ठीक है, बहुत काफी लंबी हो जाती है, 3 से 4 फीट की लंबाई है। जैसे मतलब यहाँ पर मतलब कैमरा मतलब हिट कर देता हूँ तो सामने का मैं जो भी कुछ है फोकस वोकस सारा रिकॉर्ड चल जाता है। लेकिन अभी इस हिसाब से मेरे को क्या कैमरा है ना कि मेरे हेलमेट माउंट में हेड भाई, तो उससे ही मैं फोटो ब्लॉगिंग कर रहा हूँ। तो आवाज वगैरह आपको क्रिटिकल होगा, क्योंकि मेरे को नहीं मालूम। ओ भाई ब्रेकर बहुत लंबा आ गया है, देख रहा है आप। मैंने ब्रेक लगा दिए, गाड़ी कंट्रोल कंट्रोल कर ली मैंने भाई। ये बेबी की अम्मी जान कहाँ जा रही है? तो भाई अपन यहाँ से लेफ्ट डालते हैं, वो थोड़ा रोड सिंगल रहेगा वन वे टाइप का, क्योंकि यहाँ से अपन चलेंगे शॉर्टकट चलेंगे तो अपन क्या रायसेन पता बहुत जल्दी पहुंचेंगे भाई। और आगे देखते हैं भाई क्या क्या सीन अपन को देखने को मिलते हैं। 2 सीन तो देखने को मिलता है भाई, ट्रैक्टर को पलट रखे हैं, मतलब मैं ओवरटेक कर रहा हूँ ऐसे वन वे रोड पर, और चल देता हूँ भाई। और 2 ट्रैक्टर जा रहा हूँ, और ये जॉन्डियर है, दूसरा आइसर है भाई। आपने देख लिया लाइव। और छोटा सा मैं तालाब आपको दिखाने वाला हूँ मॉर्निंग में, देखिए। वो नहीं सॉरी भाई, मतलब तालाब आगे है भाई, यहाँ सूख है, यहाँ भी तालाब था, बांध वगैरह भरा था। तो यहाँ पर कमल वगैरह खेलते थे, बहुत बेहतरीन लगता था देखने में भाई। तो ये देखिए छोटा सा तालाब, कितना प्यारा मौसम है, बहुत मजा आने वाला है आपको भाई राइड में मॉर्निंग की। तो भाई कौन कौन मेरी मॉर्निंग की राइड कहाँ से वॉच कर रहा है भाई, मेरे को कमेंट जरूर बताए भाई। अपनी सिटी एरिया फैक्ट्री स्टेट नाम कमेंट में करे भाई मेरे को यार, मेरे को पता चले कौन कहाँ से मेरे वीडियो देख रहा है भाई। तो भाई जैसा कि आपने देख रहे हैं, अपन मेन हाईवे पर लग चुके हैं, और अपन को कहीं नहीं मुड़ना है, बिल्कुल सीधे जाना है, ना राइट मुड़ना ना लेफ्ट मुड़ना, बिल्कुल सीधे जाना है। देख सकते हैं फिर भी अपन क्या साइड देख लें, क्या नहीं कोई उड़ाता हुआ चला जाए अपन को भाई। तो बिल्कुल यहाँ से अपन को तेरी बहन का कौन है बे तू, सीधा जाना है, और कहीं नहीं मुड़ना भाई। गाइस आप देख रहे हो अपन ब्रिज के क्या स्टार्ट से चलेंगे, और स्टार्ट से थोड़ा क्या ऑफ रोडिंग टाइप का मतलब रोड है, तो मतलब रोड बेकार है, तो अपन स्टार्ट से गाड़ी डालते हैं भाई अपनी। थोड़ा ये हल्का सा ऑफ रोड रहेगा पूरा, लेकिन वक्त रोड जाएगा देखिए बिंदास। तो अभी अपन चल रहे हैं ब्रिज के नीचे, और ब्रिज के ऊपर से मतलब अपन थोड़ा जाना चाहते हैं, तो ऊपर थोड़ा के आगे से जाके टर्न लेना पड़ता गाइस। तो भाई मेरे को देखिए आप, मॉर्निंग की राइड वगैरह कितनी प्यारी है, और कितना शानदार व्यूज वगैरह आपको देखने को मिल रहा होगा भाई। आपको तो फाइनली मजा आ रहा होगा, क्यों आ रहा होगा मजा, क्योंकि मेरे को ब्लॉगिंग करने में बहुत मजा आ रहा है भाई। और सामने मेरे सामने स्कूटी जा रही है, और आगे ट्रक भी जा रहा है, देख रहा पूरा रोड मतलब खाली पड़ा हुआ है। क्या मॉर्निंग का टाइम है ना, तो सबकी ऐसी होती है भाई। आप देख सकते हैं भाई, ये मेरी मतलब सेल्फ स्टिक है, और अपन ये वाले रोड को अपन कहीं नहीं छोड़ेंगे। भैया सुबह सुबह से कहाँ कहाँ जा रहा है? अच्छा, दरगाह चल रहा है, दरगाह प्रोग्राम में जा रहा है, कोई प्रोग्राम में जा रहा है कोई। अच्छा अच्छा, जाओ भाई सब। तो जैसा कि मालूम है, अपन अपनी राइड आज लगने वाली है बिदिशा टू रायसेन की दरगाह था, तो अपन रायसेन दरगाह ही जा रहा है।
और आगे देख सकते हो भाई कितना प्यारा मौसम है, हसीन। तो बड़ा मजा आने वाला है भाई आज की राइड में, कसम से। ओ भाई ऑफ रोडिंग है यार, बहुत ऑफ रोडिंग है ये तो। और मतलब दचकों में पता है, जो कच्चा रोड था यार, पूरी गाड़ी हिल जाती है यार भाई। और पता है सब कुछ। और बाबा अपन को क्या स्टार्ट से चलते हैं गाइस, और स्टार्ट से पता है ट्रक आ रहा है और ये अपनी रेगुलर साइड है। अपन को मान के चलो, अपन को पता है ये राइड ओनली 20 मिनट में कंप्लीट करना है गाइस। मतलब अपन को गाड़ी इतनी स्पीड से चलाना है कि ओनली अपनी 20 मिनट, मतलब अपनी 20 मिनट में राइड कंप्लीट हो जाए भाई। क्योंकि यहाँ से मतलब मैंने देखा है, मतलब 22 या 24 किलोमीटर है राइजन। तो अपन 24 के आराम से कर लेंगे, 24 किलोमीटर की 20 मिनट में आराम से हो जाएगी भाई। तो देख सकते हैं भाई, अभी इस रोड का काम बहुत टाइम से चल रहा है और मैं कई ब्लॉग इस रोड के बना चुका हूँ, आपने देखे होंगे भाई। तो अभी तक ये कंप्लीट नहीं हुआ, पूरा बंसल वालों का टेंडर है भाई। ओ भाई, तो सामने ब्रिज का काम चल रहा है, तो थोड़ा अपन वहाँ पे क्या है, अभी बाइक वगैरह स्लो कर लेंगे। स्लो करने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई। तो सामने आप देख सकते हो कितना बेहतरीन नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है भाई, बड़ा मज़ा आ रहा है। और ये न्यू रोड बन गया है भाई हमारे सूरडिया के आसपास। मतलब वो भोपाल, मतलब भोपाल, रायसेन, मंडीदीप, नागपुर, महाराष्ट्र, मतलब जाने का बाईपास रोड बन चुका है उसी से। ओ भाई ब्रेक लगा तो नहीं लगाऊंगा तो भाई उचक गया, बच गया मोबाइल यार भाई, नहीं तो बता मोबाइल उड़ जाता। ओहो। तो भाई कुछ कारण से मैंने आपको पिछले ब्लॉग में बताया था कि मेरे माइलोमीटर का क्या है, माइलोमीटर बन जाए। तो भाई मैंने इसका सामान, मतलब कुछ मेरे को शोरूम पे नहीं मिला। जो पहिए के जो गियर होते हैं ना, जो गियर वगैरह डलते हैं, तो वो है नहीं है शोरूम पे अवेलेबल। तो उन्होंने ऑर्डर किए हैं, तो आ जाएंगे तो अपन क्या अपना माइलोमीटर चालू हो जाएगा। क्योंकि आजकल जो गाड़ियाँ आ रही है ना भाई, साइन तो हर साल में मतलब कुछ ना कुछ गाड़ियों में ऐसा मॉडिफाई कर देते हैं, मतलब कंपनी की ओर से। तो मतलब एक दूसरे का मतलब सामान डलते ही नहीं है यार। तो मतलब साइन के तो मिल रहा था, लेकिन मुझे BS6 साइन के 2022-23 मॉडल का चाहिए था माइलोमीटर। अब जो साइन आ रही है वो LED मीटर के साथ आ रही है भाई। ओ भाई, तुम्हारी कसम। और सुनाओ भाई। तो भाई आप लोग सब कह रहे हैं, क्या हाल कह रहे हैं आपके, मेरे को कमेंट में बताएं। मेरी एक टांग रखी है लेग गार्ड के ऊपर। ओ भाई रोड तो बहुत ऑफ रोडिंग आ रहा है यार, बहुत कच्चा रोड आ रहा है। देख सकते हो धूली धूल उड़ रही होगी भाई। तो स्टार्ट चलें या स्टार्ट से, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। अपन डालते हैं भाई बाइक स्टार्ट से ही, बड़ा मजा आएगा आपको, देखो। ओ भाई धूल उड़ रही होगी भाई बहुत भयंकर तरीके से। ओ भाई, अड भाई सवार अपन निकल गए। मतलब थोड़े थोड़े ऐसे ऐसे टुकड़ों में मतलब रोड बेकार आएगा। तो भाई ये वीडियो हर मोटो ब्लॉगर के लिए है। और इस वीडियो के कमेंट में आप मुझे ये बताएंगे आपकी बाइक की टॉप स्पीड आप कहाँ तक लेके गए भाई। इस वीडियो में आप कमेंट में जरूर बताएंगे मेरे को। मेरी वीडियो की टॉप स्पीड 120 तक लेके गया हूँ, होंडा साइन 125cc है, मैं इसको 120 तक लेके गया हूँ। आप कहाँ तक लेके गए भाई, मेरे को कमेंट में जरूर बताएं, क्योंकि जानना है भाई। जो मेरा लोग देखता है वो अपनी बाइकों को कितनी स्पीड तक मतलब ले गया है टॉप स्पीड पर। भाई मेरे पास तो होंडा साइन है 125, तो मैं उसको जाहिर सी बात है 120 तक ही लेके आऊंगा। 120 से ज्यादा जो जाती ही नहीं है गाइस। मतलब पूरी ताकत भी लगा देता हूँ तो 120 से आगे ये बढ़ी नहीं पाती भाई। अगर आपके पास होंडा साइन 125cc और आप 120 पर से ऊपर भी ले गए तो भाई बहुत बड़ी बात है भाई। और कैसे ले गए होंगे मेरे को बताना यार, क्योंकि मैं तो अभी तक मतलब इसको लेके नहीं जा पाता 120 से। मतलब 120 तो मतलब हद हो जाती है, मतलब ये समझ लो खींच तान के फुल कोशिश करके दम लगा के 120 तक ही पहुंच पाते हैं, उससे आगे तो पहुंच ही नहीं पाता यार भाई। और आप देख रहे हो मेरे सामने कितना बेहतरीन मौसम है, कोहरा टाइप का, ओस टाइप की कर रही है, देख सकते हैं धुआं धुआं हो रहा है सब में भाई। और क्यों हो रहा है, क्योंकि मॉर्निंग वगैरह का ब्लॉग बन रहा है जो भाई, तो सारी तरफ। और आपके और भी जो भी ब्लॉग देख रहा है, विंटर का टाइम चल रहा है तो मॉर्निंग में ओस वगैरह गिरती है भाई। तो देख रहा हूँ आगे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा मेरे को। देखिए इस तरफ कुछ ज्यादा माहौल वगैरह है, इस तरफ ये वो उसका माहौल है वगैरह, जो बादल वगैरह हो रहा है ओस वगैरह कर रहा है, उसका कुछ ज्यादा माहौल है। मेरे को अंदाज तो इतना है कि मेरी गाड़ी 80 से ऊपर जा रही होगी। और आपका अंदाज क्या है, मतलब विदाउट मीटर बंद हुए, मतलब विदाउट मीटर के बता रहा हूँ भाई, क्योंकि मेरा माइलोमीटर बंद पड़ा हुआ है। तो मतलब गाड़ी मेरी 80 के ऊपर चल रही है। ये आप जजमेंट लगा लो, मेरा जजमेंट तो है, क्योंकि मैं बाइकर हूँ भाई, मैं बाइक चलाता रहता हूँ, मेरे को मालूम है कि मतलब मेरी गाड़ी कितनी स्पीड चल रही है। हाँ कन्फर्म नहीं बता सकता, लेकिन इतना कन्फर्म है कि 80 से ऊपर जा रही है बाइक। खतरनाक यार, बहुत जल्द अपन पता है राजस्थान हाईवे पर लगने वाले हैं। तो भाई आप सामने देख रहे हैं ना, वो एरिया थोड़ा कंप्लीट हो रहा है और वहां से सीधा जो अपन हाईवे से मैं आ रहा था ना, वो हाईवे से हाईवे टच हो जाएगा। ये अभी मतलब मैंने ओल्ड वाला राजस्थान का जो रोड है ना, वो मैंने अभी मतलब यूज किया है इसको, इस पे जा रहा हूँ।
और आगे सामने देख रहा है भाई राजस्थान के हाईवे पर अपन पहुंच चुके हैं फाइनली। और वहां से जाकर अपन को क्या है, लेफ्ट लेना है और अपन सीधे मतलब राजस्थान की ओर निकल चलेंगे भाई। ओ भाई, कोड़ी जीरो, कोड़ी पे आ चुके हैं। आहा, बच गए भाई, बच गया। बहुत भयंकर है यार, इतनी लापरवाही से बाइक नहीं चलाना चाहिए गाइस। आपने खुद देखा लाइव में, कैमरे में कैद हो गया होगा बंदा, लाइव यूं यूं हिल गया भाई। मेरे को भी कुछ पल के लिए डर रहा था भाई। हम भी बाइकर हैं यार, जान की परवाह सबको होती है और जान की फिक्र सबको होती है। बाइक कंसर्न, ओवरटेक और ओवर स्पीड से हम इसलिए चलाते हैं ताकि हम क्या, मोटो ब्लॉगर है, हमारे ब्लॉग वायरल हो सके। और फिर भी यार हमारे ब्लॉग वायरल नहीं होते, क्या मालूम क्यों नहीं होते। अब गाड़ी क्या करूं, कंधे पे रख कर ले जाऊं क्या यार उसको, यार मैं समझ में नहीं आता भाई। ओ, देख रहा आप भाई आगे, आप देख रहे हो भाई, बहुत ही खतरनाक तरीके से धुआं धुआं हो रहा है भाई। आगे तो मतलब कुछ दिखाई नहीं दे रहा। सामने से मतलब यहाँ से मतलब थोड़ी दूर का ही मेरे को क्लियर नहीं दिख रहा। आगे से ट्रक आ रहा है, ये मेरे को पता चल रहा है वो ट्रक है या कार है। ट्रक ही है भाई, छोटा मोटा। तो अपन राजस्थान के रोड पर लग चुके हैं गाइस, और बहुत ही जल्द अपना व्लॉग कंप्लीट होने वाला है। और आप इस वीडियो के कमेंट में ये बताना भाई, मेरा मोटो व्लॉग जो वीडियो मैं बनाता हूँ भाई, आपको अच्छा लगता है नहीं लगता। मेरा सेटअप है मतलब, जो मेरा सेटअप है ना, बेगा का हेलमेट है और DJI एक्शन 5, मतलब सॉरी DJI एक्शन 4 में यूज़ करता हूँ कैमरा। और ये उसकी सेल्फी स्टिक है। कभी कभी मैं कैमरा यहाँ भी ऐड कर लेता हूँ। कुछ फुटेज मैं आपको यहाँ का भी दिखा दूंगा भाई, यहाँ से अपन रिकॉर्ड करते हैं जब अपना वीडियो कैसे क्या बनता है। यहाँ पर पता है, मैं फ्रेंड कैमरा इसलिए ऐड करके ब्लॉगिंग नहीं करता क्योंकि मेरे पास DJI के मतलब कोई माइक वगैरह नहीं है। DJI क्या, अदर डिवाइस कोई भी माइक नहीं है। मेरे हेलमेट में है जो भी मतलब जो माइक ऐड हुए हैं, जो पिन वगैरह लगी रहती है साइड में, वो लगी हुई है। तो इसलिए क्या, मैं इस पर कनेक्ट नहीं करता। इस पर मैं ऐड कर लूँ तो मेरी जो वॉइस वगैरह बहुत बेकार आती है। वॉइस कम, नॉइज ज़्यादा रिकॉर्ड करता है भाई कैमरा। और अपन नॉइज कैंसिलेशन उसको करते हैं ना भाई, अदर थर्ड पार्टी ऐप में जाके, तो अपनी जो मेन आवाज़ है ना वो भी बेकार हो जाती है। इसलिए मैं यहाँ से मतलब बहुत कम वीडियो शूट करता हूँ। शूट मैं करूँगा भाई, क्योंकि यार आप लोग मेरे को सपोर्ट करें, ताकि उस सपोर्ट की वजह से यार भाई कम से कम मेरे को ऐसे तो लगे कि मेरे यूट्यूब से कुछ ऐसी अर्निंग हो कि मतलब मैं एक छोटे मोटे माइक वगैरह 12-13 हज़ार के जो DJI के माइक आते हैं वो ले सकूँ अपने कैमरे में अटैच करने के लिए। तो भाई जैसे तैसे मतलब मैंने यार अपना को जो भी बजट वगैरह मैनेज वगैरह करके कैमरा वगैरह जो मतलब परचेज किया है, थोड़ा यार अब क्या है, थोड़ा अपनी जेब से पैसा लगाना भी थोड़ा अच्छा नहीं लगता है मोटो व्लॉगिंग में। ऐसा लगता है भाई यार आप लोग भी सपोर्ट करें, और आपके सपोर्ट की वजह से जो मेरी यूट्यूब से अर्निंग हो, उससे मैं लूँ तो एक मतलब एक मोटिवेट हूँ मैं खुद अपने आप में। मैं और बेहतरीन तरीके से मोटो व्लॉगिंग पे काम करूंगा यूट्यूब पर। बस भाई लोग आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे को बस सपोर्ट करें भाई। तो फिर देखिए आप मैं कैसे कैसे कंटेंट लेके आता हूँ भाई। रोड थोड़ा यहाँ पे खराब आ रहा है, देख रहे हो भाई कि रोड की कंडीशन कितनी बेकार पड़ी हुई है, देख रहा हो। मतलब जो रोड अपन आए ना पीछे छोड़ के आए, वो रोड काफी अच्छा था। ये रोड तो काफी बेकार है भाई मेरे हिसाब से तो। ओहो भाई, ओहो ओहो, मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई, बहुत ही यार खतरनाक तरीके का रोड है यार। देख रहा हो आप कितना बेकार रोड पड़ा हुआ है, देख सकते हैं भाई। बहुत ही खराब रोड बना हुआ है यहाँ पर तो फाइनली गाइस अपन आ चुके हैं पहाड़ों की नगरी रायसेन क्षेत्र में। आप देख सकते हैं, मैं आपको पहाड़ का कुछ फुटेज वगैरह दिखाता हूँ। देखिए कितना बहुत बड़ा पहाड़ है यहाँ पर। तो अपन पहाड़ों की नगरी बोलते हैं रायसेन को। तो अपन आ चुके हैं भाई रायसेन क्षेत्र में, ठीक है। और अब बहुत जल्द अपन रायसेन सिटी में एंटर हो जाएंगे अंदर। रायसेन सिटी छोटी है लेकिन जिला बहुत बड़ा है भाई। तो अपन रायसेन में पहुंचकर अपना ब्लॉग स्टॉप कर देंगे। और मैं भाई आपसे फिर एक बार बोलना चाहता हूँ भाई, आपको मेरा मोटो ब्लॉग वीडियो कैसा लगता है भाई, आप मेरे को कमेंट में जरूर बताएं। और कमेंट भाई कुछ भी कमेंट करें, लेकिन अच्छा सा प्यारा कमेंट छोड़ दें। और कुछ मेरी गलती हो रही है मोटो ब्लॉगिंग में कि मैं कुछ ओल्ड टॉपिक पर मोटो ब्लॉगिंग करूं, तो भाई मेरे को वो भी बताएं, ताकि मेरे को पता चले कि मेरे ऑडियंस क्या चाहते हैं, क्या एक्टिविटी पर वो वीडियो चाहते हैं। मैं उसी एक्टिविटी पर आपको वीडियो बना के दूंगा भाई, ये मेरा प्रोमिस है आपसे। तो फाइनली देख सकते हैं अपन रायसेन सिटी में एंटर हो चुके हैं भाई। और बहुत जल्द अपन रायसेन के अंदर पहुंचने वाले हैं और वहाँ जाके अपना ब्लॉग स्टॉप कर देंगे। ये देखिए भाई, ये टंकी, ये शायद हॉस्पिटल के ऑक्सीजन सिलेंडर है। वहाँ पे जा रहा हूँ हॉस्पिटल के लिए। और आजकल ऐसे ही मतलब बिल्कुल CNG चल चुका है अपनी कार, मतलब बाइकों के लिए भी कारों के लिए भी CNG हर पेट्रोल पंप पर मतलब अवेलेबल हो गया है भाई। जहाँ तक है वहाँ तक कुछ पेट्रोल पंप है जिन पर CNG की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, लेकिन हो जाए दिनों में अवेलेबल हो जाएगी। बस मैं यही चाहूंगा भाई, मेरा आप जो भी ब्लॉग, तो भाई इस ब्लॉग में कौन कौन मेरा ब्लॉग रायसेन से देख रहा है भाई, मेरे को कमेंट बताएं। रायसेन से देख रहे हो या रायसेन जिले से देख रहा हो भाई, तो भाई मेरे को कमेंट जरूर बताएं। अभी मॉर्निंग का टाइम है और कितना प्यारा व्यूज वगैरह आप में आपको दिखाने को मिल रहा है,
बहुत काफी मेरे को तो बहुत मजा आ रहा है, लेकिन मजा के साथ साथ बता फ्रेंड मेरे को सर्दी भी बहुत लग रही है। मैं आपको दिखाऊंगा ना भाई, इतना मतलब इतना सारा कुछ आइटम पहन के आया हूँ कि मतलब सर्दी ना लगे, फिर भी सर्दी लग रही है। क्योंकि जोकट की चेन वगैरह थोड़ी सी हल्की सी ओपन होती है, तो थोड़ी थोड़ी हवा जाती है, तो फ्रेंड्स सर्दी तो लगती है। तो भाई आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट में बताना, और ब्लॉग अच्छा लगा हो तो भाई अच्छा लगा हो या ना लगा हो भाई मेरे ब्लॉग को बताया भाई, रिक्वेस्ट लाइक जरूर करना और ब्लॉग को कमेंट करना, और वीडियो को बहुत सारा शेयर करना, और मेरे चैनल को सपोर्ट करना और सब्सक्राइब जरूर करना। तो भाई बस ऐसा सपोर्ट आपका बना रहे भाई, तो मैं आगे निकलता रहूँ, और आप मुझे बता देना मुझे किस किस एक्टिविटी पर वीडियो बनाना है, मोटो व्लॉगिंग करना है, मैं जरूर करूंगा भाई। तो आज के लिए बस इतना ही ब्लॉग, तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, खुदा हाफिज, सलाम, नमस्ते।